हांसी में ऑटो मार्केट में विश्वकर्मा जयंती पर आयोजित कार्यक्रम में बतौर मुख्य अतिथि शिरकत करने पहुंचे प्रदेश के वित्त मंत्री कैप्टन अभिमन्यु ने विपक्षी पार्टियों पर जबरदस्त हमला बोला। उन्होंने कहा कि प्रदेश जातिवाद, क्षेत्रवाद और परिवारवाद से पिट चुका है और अब लोग भाजपा सरकार की निष्पक्ष नीतियों में भरोसा कर रहे हैं। उन्होंने इनेलो पार्टी पर अप्रत्यक्ष हमला करते हुए कहा कि टूट फूट इसलिए है क्योंकि यह धंधा लूट कूट का था। उन्होंने कहा कि जहां लूट होती है वहां फूट होती ही है और लूट के माल को हड़पने के लिए लोग लड़ते झगड़ते हैं। वित्त मंत्री ने कहा कि मंदिर के माल पर लूट नहीं होती बल्कि लूटे गए माल पर गिरोह में लड़ाई होती है। उन्होंने कहा कि प्रदेश सरकार द्वारा ईमानदार ढंग से मेरिट के आधार पर नौकरियां दी जा रही हैं और प्रदेशवासियों को ईमानदारी से नौकरियां देने की ये नीति पसंद आ रही है। सरकार होनी चाहिए। ये जो परिवारवाद है अब ये पिट चुका है। अब ये जातिवाद और जो क्षेत्रवाद, इलाकावाद जो था अब ये परास्त हो चुका है। अब हरियाणा की जनता जो हरियाणा आगे बढ़ रहा है, अब ये हरियाणा को इसको पटड़ी से उतरने नहीं देगी, ये आगे बढ़ाने का काम करेगी। और ये जो टूट फूट हो रही है, ये टूट फूट इसलिए हो रही है कि धंधा लूट कूट का था। जहाँ लूट कूट की संस्कृति होती है, टूट फूट वहां होती है। लूट के माल पर लड़ाई मचा करती है। जहाँ जो है लूट के मंदिर के माल पर आपने लड़ाई लड़ते नहीं देखे होंगे, लूट के माल पर आपने गिरोह को लड़ते हुए जरूर देखा होगा। तो प्रोफेसर साहब ने ठीक कहा कि जो कहीं न 3 में न 13 में, न आस पे न पास में, न धोरे न लोवे, लेकिन जो है लड़ पड़े हैं अपना। जैसे तो भाई बनेगी थी तो उनके तो क्या गीत गाने। और दूसरी जो पार्टी है उनका भी ऐसा ही मामला है। वो बेचारा प्रदेश अध्यक्ष ने, उसने प्रदेश अध्यक्ष नहीं मानते, जो सीएलपी लीडर उसने सीएलपी लीडर नहीं मानते, जो पड़ा मैं नेता हूं उसने नेता नहीं मानते। तो सारा सिस्टम उनका ये है। क्यों नहीं मानते, क्यों नहीं मानते? हम मनोहर लाल जी के साथ में, हमारे मुख्यमंत्री, हम उनके वजीर हैं, हम उनके मंत्री हैं, ये विधायक हैं, ये कार्यकर्ता है, हम सारे के सारे हम पूरी टीम बन करके काम करते हैं। टीम बन करके अंतर सिर्फ इतना है कि उनका लक्ष्य क्या है और इधर लक्ष्य क्या है।